दोस्तों यहाँ पर एक तांत्रिक इस नागिन को रस्सी से बांध देता है और बोलता है जब तक मनी नहीं देगी तब तक यहीं सड़ेगी। तभी यहाँ पर कुछ लड़के शिव जी को जल चढ़ाने के लिए आता है, लेकिन इस नागिन को कोई नहीं देख पाता है। फिर यह नागिन बोलती है मुझे खोल दो, मैं तुम्हें मनी देने के लिए तैयार हूँ। तो ये तांत्रिक उसे खोल देता है। तो नागिन बोलती है नागमणि देने से पहले मैं शिव जी को एक बार जल चढ़ाना चाहता हूँ। फिर ये नागिन जैसे ही शिव जी को जल चढ़ाने के लिए जाती है, इस तांत्रिक को एक सांप आकर काट लेता है। जब ये नागिन देखती है उसका जहर पीकर उसे जिंदा कर देती है। तो तांत्रिक ये सब देखकर नागिन से माफी मांगने लगता है। दोस्तों इस नागिन के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।